सबसे पहले ये देखें और सुने, ये जो मकाम आप देख रहे हैं ऊपर, ये वो जगह है जहाँ पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आवाज़ आती है उन्हें कि मोहम्मद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पीछे मुड़ के देखते हैं तो कोई भी नहीं होता। फिर दूसरी बार आवाज़ आती है, ये जो आप जगह देख रहे हैं, अभी मैं यहाँ से ऊपर जाऊँगा इस जगह, यहाँ पे फिर दूसरी दफ़ा आवाज़ आती है मोहम्मद, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पीछे देखते हैं तो कोई भी नहीं होता। और यही वो जगह है गारे हिरा, जहाँ पे कुरान की पहली आयत नाजिल होती है, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। मेरी सांस खुल गई है। 1 आवर एंड 35 मिनट्स चलने के बाद भी मैं यहाँ पहुँचा हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ, ये नीचे जो आप देख रहे हैं पूरा मक्का शहर है, वो सामने क्लॉक टावर है, क्लॉक टावर, ये सारा मक्का शहर है। और ये 1 आवर एंड 35 मिनट्स चलने के बाद मैं यहाँ पहुँचा हूँ। मेक श्योर जब भी आप ऊपर आए तो एक पानी की बोतल कैरी करें साथ। अल्लाह अकबर, अब मुझे और ऊपर जाना है।